हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरजी स्टूडियो। माय नेम इज राहुल, आई एम अ टीचर। इस वीडियो में मैं आपको विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊंगा। मैं आपको बताना चाहूँगा जो कैंडिडेट विभिन्न कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए पीडीएफ नोट्स लेना चाहते हैं, वो मुझे अपने व्हाट्सअप नंबर से व्हाट्सअप कर सकते हैं 9411513974 पे। यहाँ पे अब मैं आपको विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहा हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। प्रश्न एक है, घन धातु में होता है। घन धातु में क्या होता है? इसका आंसर है कॉपर। Cu होता है कॉपर के लिए, Sn होता है टिन के लिए और Zn होता है जिंक के लिए। कॉपर का जो एटॉमिक नंबर होता है ये 29 होता है। Sn जिसको टिन बोलते हैं, इसका जो एटॉमिक नंबर होता है ये 50 होता है और Zn जिसको जिंक बोलते हैं, इसका एटॉमिक नंबर 30 होता है। तो घन धातु जो होती है उसमें कॉपर, टिन और जिंक होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन में सबसे छोटा है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन में सबसे छोटा कौन सा होता है? इसका उत्तर है न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन, इन सब में सबसे छोटा न्यूट्रॉन है। विटामिन ई का रासायनिक नाम है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? इसका उत्तर है टेकोफेरॉल। टेकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है। अगला प्रश्न है, फ़ारेनहाइट पैमाने पर शुद्ध जल का क्वथनांक होता है। इसका उत्तर है 212 डिग्री सेंटीग्रेड। फ़ारेनहाइट पैमाने पर शुद्ध जल का जो क्वथनांक होता है 212 डिग्री होता है। अगला प्रश्न है, पौधों तथा पेड़ों के पत्तों का हरा रंग होने का कारण है। इसका उत्तर है क्लोरोफिल का होना। पौधों तथा पेड़ों के पत्तों का हरा रंग होने का कारण है क्लोरोफिल का होना। प्रश्न 6, मेगर मापने का एक उपकरण है। इसका उत्तर है इंसुलिन प्रतिरोध को। जो मेगर होता है ये इंसुलिन प्रतिरोध को मापने का एक उपकरण होता है। अगला प्रश्न है, वायु है एक। इसका उत्तर है मिश्रण। वायु एक मिश्रण होती है। अगला प्रश्न है, रिकेट्स है एक बीमारी, हड्डियों से संबंधित। रिकेट्स जो बीमारी होती है वो है हड्डियों से संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दृष्टि का हाइपरमेट्रोपिया, दूर दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। इसका उत्तर है उत्तल लेंस द्वारा। उत्तल लेंस द्वारा दृष्टि का हाइपरमेट्रोपिया, दूर दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्साइट का एक महत्वपूर्ण अयस्क है। बॉक्साइट एक महत्वपूर्ण अयस्क है एल्युमिनियम का। बॉक्साइट एल्युमिनियम का एक महत्वपूर्ण अयस्क होता है। नेक्स्ट है, एलपीजी में मुख्यतः उपस्थित रहता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। एलपीजी में मुख्यतः ब्यूटेन और प्रोपेन उपस्थित रहता है। चमगादड़, नेक्स्ट क्वेश्चन, चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकता है क्योंकि वे परासरप ध्वनियां उत्पन्न करते हैं। चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकते हैं क्योंकि वे परासरप ध्वनियां उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट है, वात्या बत्ती का प्रयोग किया जाता है अपचयन के लिए। वात्या बत्ती का प्रयोग अपचयन के लिए किया जाता है। नेक्स्ट, किसे मार्स गैस कहते हैं? मीथेन को। मीथेन को मार्स गैस कहा जाता है। नेक्स्ट है, एथिल अल्कोहल एक समायवी है। उत्तर है डाइमेथिल ईथर का। एथिल अल्कोहल डाइमेथिल ईथर का एक समायवी है। नेक्स्ट है, बेकिंग सोडा खाने बनाने में प्रयुक्त का सूत्र है। बेकिंग सोडा जो खाना बनाने में प्रयुक्त होता है, इसका सूत्र NaSCO3 होता है। इसको बेकिंग सोडा बोलते हैं। भारी जल का आणविक सूत्र होता है D2O। नेक्स्ट, ऑक्सीजन है क्षति इलेक्ट्रॉनों की। ऑक्सीकरण इलेक्ट्रॉनों की क्षति होती है। नेक्स्ट है, रबर आसानी से घुल जाता है बेंजीन में। रबर आसानी से बेंजीन में घुल जाता है। नेक्स्ट है, जल में सबसे कम घुलनशील गैस है NH3। जल में जो सबसे कम घुलनशील गैस होती है वो NH3 होती है। अमोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन, उत्तर है अम्लीय होता है। एमिनो अम्ल मिलते हैं, उत्तर प्रोटीन में। कौन सा एक मानव निर्मित तंतु है? उत्तर रेयान। विटामिन सहायता नहीं करता है, उत्तर पाचन क्रिया में। विटामिन पाचन क्रिया में सहायता नहीं करता है। दूषित जल जनित रोग नहीं है। इसका उत्तर है प्लोराइसिस। प्लोराइसिस दूषित जल जनित रोग नहीं है। अधिक ध्वनि उत्पन्न करता है चिंपांजी। चिंपांजी अधिक ध्वनि उत्पन्न करता है। मोटर चालक पीछे की वस्तु को देखता है उत्तल दर्पण में। तो मोटर चालक जो पीछे की वस्तु को देखता है वो उत्तल दर्पण में देखता है। ओजोन परत मनुष्य की रक्षा करता है। इसका उत्तर है पराबैंगनी किरणों से। ओजोन परत मनुष्य की पराबैंगनी किरणों से रक्षा करता है। हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है आयरन। हीमोग्लोबिन में आयरन उपस्थित होता है। मानव शरीर में भोजन का पाचन के संदर्भ में लाइपेज का स्राव कहाँ होता है? उत्तर आमाशय में। मानव शरीर में भोजन का पाचन के संबंध में लाइपेज का स्राव आमाशय में होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, उत्तर MgOH2। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होता है Mg(OH2। सबसे अधिक लोहा पाया जाता है पालक में। पालक में सबसे अधिक लोहा पाया जाता है। बहुत ही अच्छी जानकारी है। कौन सा विटामिन यकृत में संचित किया जाता है? उत्तर विटामिन ए। विटामिन ए को यकृत में संचित किया जाता है। हाइड्रोफाइट कहते हैं बिना मिट्टी के उगने वाला पौधे को। बिना मिट्टी के उगने वाले पौधे को हाइड्रोफाइट कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
बिना मिट्टी के उगने वाले पौधे को हाइड्रोफाइट कहते हैं। कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिरने से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? उत्तर एसिटिलीन। कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिरने से एसिटिलीन गैस उत्पन्न होती है। सेल्सियस वस्तुओं के एल्टीट्यूड मापने वाला यंत्र कहलाता है? उत्तर एल्टीमीटर। सेल्सियस वस्तुओं के एल्टीट्यूड मापने वाला यंत्र एल्टीमीटर कहलाता है। इलेक्ट्रिक आयरन में प्रयुक्त हीटर तत्व बना होता है? उत्तर नाइक्रोम का। इलेक्ट्रिक आयरन में प्रयुक्त हीटर तत्व नाइक्रोम का बना होता है, नाइक्रोम का। जूल सेकंड इकाई है कोणीय संवेग का। जूल सेकंड कोणीय संवेग का इकाई है। ध्वनि का अध्ययन कहलाता है एकॉस्टिक्स। ध्वनि का अध्ययन एकॉस्टिक्स कहलाता है। कोई किरण वायु से जल में प्रवेश करती है तो तरंग दैर्घ्य घट जाता है। जब कोई किरण वायु से जल में प्रवेश करती है तो तरंग दैर्घ्य घट जाता है। ट्रांसफार्मर का प्रयोग होता है वोल्टेज चेंज करने में। वोल्टेज चेंज करने में ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है। गो दूध में पीलापन का कारण है कैरोटीन। कैरोटीन दूध में पीलापन का कारण होता है। मानव शरीर में पाचन का कार्य किस अंग में संपन्न होता है? छोटी आंत में। मानव शरीर में पाचन का कार्य छोटी आंत में संपन्न होता है। हीरा का रासायनिक गुण होता है, ये बहुरंगी होता है। जल की अस्थायी कठोरता होने का कारण है कैल्शियम बाइकार्बोनेट। कैल्शियम बाइकार्बोनेट के कारण जल की अस्थायी कठोरता होती है। अभी इस वीडियो में मैंने आपको साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्न बताए। जल्दी मैं अन्य प्रश्न लेके आऊँगा। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य ऑन कर लें। और जो कैंडिडेट्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के पीडीएफ नोट्स लेना चाहते हैं मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप मुझे अनअकैडमी में भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।